चलो इन्हें इनका औकात दिखाते हैं। बाय बाय, टाटा, गुड बाय। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। लगता है अब मुझे ही इन लोगों का कुछ करना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं। अरे सुधरो रे अभी तो आओ यार, शुरू करते हैं बिना किसी डेडिकेशन के। दादागिरी करेगा मेरे साथ, दादागिरी करेगा। इसकी भैंस की लौड़ी है यार। चल, तू रोकेगा मेरे को, मेरे को तू रोकेगा। मैं तेरे को रोकूंगा साले। चल निकल। अरे ये काम क्यों नहीं कर रहा है? अब तू गया बेटा, अब तू गया देख, तेरी औकात मैं दिखाता हूँ ये। हम दिखाएंगे, आप ये करेंगे, हम वो करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं हिंदुस्तान को तेरी। टपाटप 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 टपाटप। ना, तेरी माँ की चिप्साड़। भारत माता की जय। क्या बेटा, समझ में आया? बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है। हाँ? भाइयों, अरे नहीं। हाँ, क्यों से? What the fuck, मैंने ये कर दिया। बहुत बढ़िया टाइटल स्पीकर मैन सर। टाइटल कैमरामैन सर, आप ठीक तो हो? मैं तो एकदम ठीक हूँ छोटे, बस थोड़ा रिपेयरिंग की जरूरत है। और हाँ, एक बात याद रखना, मरेगा तो शेर